بسم الله الرحمن الرحيم corporate finance students today we are starting a new topic corporate valuation value based management and corporate governance so this will be our final topic for this semester so let's start the presentation before we come to the topic let's go over to understand why this topic is important. The year 2008 was a grim one for many companies with the average stock as measured by the New York Stock Exchange Composite Index losing about 40% of its value. There are only three possible explanations for this decline. Number one, the market price did not reflect intrinsic value at the beginning of the year, at the end of the year, or possibly both. In other words, the market might have been overvalued in early 2008, undervalued at the end of 2008, or both. This implies that investors were and perhaps still are irrational. ठीक है तो basically the point is कि जो stock market के अंदर जो prices हैं, shares की prices हैं, तो why this happened that in 2008 the companies lost almost 40% of their value. So one of the reason जो यहाँ पे उन्होंने discuss किया है वो ये है कि जी जो share prices थी वो they were not reflecting their true intrinsic value. यानी जो actual stock price थी जो उसकी actual value थी वो नहीं थी बल्कि either it was overvalued ठीक है या तो वो जो stock price में जो price show हो रही थी या तो वो actual price से बहुत ज़्यादा show हो रही थी और either it was undervalued. ठीक है तो एक तो इसकी रीजन ये कि इंट्रिंसिक वैल्यू द शेयर मार्केट प्राइस वाज नॉट रिफ्लेक्टिंग द इंट्रिंसिक वैल्यू ये जो शेयर की एक्चुअल वैल्यू है वो रिफ्लेक्ट नहीं कर रही थी द सेकंड रीजन कंपनीज एक्सपेक्टेड फ्यूचर फ्री कैश फ्लोज फेल शार्पली व्हेन इन्वेस्टर्स रिवाइज देयर एस्टिमेट्स डाउनवर्ड एज इंफॉर्मेशन अबाउट द पेंडिंग इकोनॉमिक क्राइसिस अनफोल्डेड. ठीक है तो दूसरा इसका एक्सप्लेनेशन है वो ये है कि जी आप जो कंपनीज का फ्यूचर एक्सपेक्टेड फ्यूचर फ्री कैश फ्लोज थे वो जो है दे वर रिवाइज्ड इस इन व्यू ऑफ द पेंडिंग इकोनॉमिक क्राइसिस के जी नजर ये आ रहा था कि आगे इकोनॉमी जो है वो इकोनॉमिक क्राइसिस के अंदर जाने वाली है तो उसकी वजह से जितने भी एक्सपेक्टेड फ्यूचर फ्री कैश फ्लोज थे उनको रिवाइज किया गया. द थर्ड रीजन द कॉस्ट ऑफ कैपिटल वेंट अप which would have been due to an increase in investors risk aversion. ठीक है तो तीसरा उसका रीजन ये था कि कॉस्ट ऑफ कैपिटल बढ़ गया जब इकोनॉमिक क्राइसिस को देखा गया फोर्सी किया गया तो उसकी वजह से फिर इन्वेस्टर्स का रिस्क बढ़ गया जिसकी वजह से ये कॉस्ट ऑफ कैपिटल बढ़ गया. तो ये तीन रीजंस हो सकती हैं जिसकी वजह से ये 2008 के अंदर जो इकोनॉमिक एक डाउन टर्न आया एक क्राइसिस आया जिसके अंदर शेयर प्राइसेस जो हैं दे विल फेल शार्पली तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से ये तीन एक्सप्लेनेशंस जो हैं ये दीज आर पॉसिबल देयर. दीज एक्सप्लेनेशंस आरंट म्यूचुअली एक्सक्लूसिव यानी ऐसा नहीं कि एक थी और बाकी नहीं थी. म्यूचुअली एक्सक्लूसिव मतलब है ये तीनों भी हो सकती हैं दो भी हो सकती हैं. सो द एक्सप्लेनेशन फॉर द मार्केट डिक्लाइन इज लाइकली सम मिक्स ऑफ द थ्री रीजंस. Keep the stock market's performance in mind as you read the first half of this chapter, which explain how the intrinsic value of a company and its stock are determined. ठीक है तो जो इस chapter के अंदर हम topic discuss करने जा रहे हैं वो that is basically focusing on this के लिए how we can determine the intrinsic value of a company or its stock. The global economic crisis also has caused widespread attention on corporate governance. With governments now taking ownership or leadership position at many companies ranging from Fannie Mae to Citigroup to General Motors. As we write this, governments all over the world are struggling to determine the type and degree of regulation that will prevent future meltdown yet still promote innovation. Economic crisis ke tanazur ke hawale se ye hua ke ji corporate governance ko jo hai uska jo topic tha that came to light ke ji kis tarike se जो कॉर्पोरेट हैं जो कॉर्पोरेशंस हैं उनकी मैनेजमेंट को बेहतर किया जाए उसको ट्रांसपेरेंट किया जाए और उसकी जो
जितनी भी उसकी जो फाइनेंशियल रिफ्लेक्शन है दैट इज देयर इन द बैलेंस शीट और इनकम स्टेटमेंट या उनकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में जितनी उसकी रिफ्लेक्शन हो रही है दैट इज क्लोज टू रियलिटी, ठीक है ना। तो उसके अंदर जो ये कुक करना बुक्स को और विंडो ड्रेसिंग करना इस तरह की चीज़ों को डिस्करेज किया जाए, तो उसके लिए ये कॉर्पोरेट गवर्नेंस को जो है कि किस तरीके से कंपनीज की मैनेजमेंट को बेहतर से बेहतर बनाया जा सके उसके लिए किस तरह के रेगुलेशंस बनाए जाएं, तो उसके लिए गवर्नमेंट्स जो है दे बिकेम एक्टिव। सीईओज एंड बोर्ड ऑफ डायरेक्ट एंड बोर्ड डायरेक्टर्स आर इन द न्यूज डेली विद मैनी पुअरली परफॉर्मेंस सीईओज बीइंग रिप्लेस्ड एंड मैनी बोर्ड्स एज्यूमिंग एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज। देर इज अ स्पॉटलाइट ऑन एग्जेक्टिव कंपनसेशन विद द फेडरल गवर्नमेंट लिमिटिंग कंपनसेशन टू बेल आउट रेसिपियंट्स एंड कांग्रेस प्रपोजिंग लॉज टू क्लॉ बैक सम कॉम्पनसेशन ऑलरेडी पेड। इन समरी देर इज वर्ल्ड वाइड फोकस ऑन कॉर्पोरेट गवर्नेंस, ठीक है। तो कॉर्पोरेट गवर्नेंस के हवाले से जो मेन फोकस किसके ऊपर था कि जी सीईओ के ऊपर, उनके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के ऊपर, जो सीईओ बेहतर परफॉर्म नहीं कर रहे थे उनको रिप्लेस किया गया। इसी तरीके से जो है जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है उनको एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज और अकाउंटेबिलिटी उनकी जो है दैट वॉज इंश्योर्ड के लिए इफ वट एवर यू नो डिसीजंस दे आर मेकिंग फॉर द कंपनी फॉर द शेयर होल्डर्स दे विल बी हेल्ड अकाउंटेबल फॉर दैट। और इसी तरह से जो है एक और जो इम्पोर्टेंट टॉपिक सामने उभर कर आया दैट वॉज एग्जेक्टिव कॉम्पनसेशन के जी देर वॉज अ सिवियर क्रिटिसिज्म के एग्जेक्टिव्स और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स पीपल सिटिंग इन द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स दे वर बीइंग पेड एग्जॉर्बिटेंटली। तो उसको किस तरह से कट डाउन किया जाए, उसको किस तरह से रैशनल किया जाए, उसको लिंक किया जाए विद कंपनीज परफॉर्मेंस, तो ये सारी चीज़ें जो थी ये कॉर्पोरेट गवर्नेंस के हवाले से जो है ये दे गेन इम्पोर्टेंस और दे गेन टू लाइट। सो मैक्सिमाइजिंग इंट्रिंसिक वैल्यू शुड बी मैनेजमेंट्स प्राइमरी ऑब्जेक्टिव, ठीक है जी। जो हम आमतौर से बात करते हैं कि जी कंपनी या कॉर्पोरेट वर्ल्ड के अंदर जो ऑब्जेक्टिव क्या है दैट इज टू मैक्सिमाइज द शेयर होल्डर्स वेल्थ। तो दैट शेयर होल्डर वेल्थ बेसिकली इंट्रेंसिक वैल्यू ऑफ देयर स्टॉक। हाउ टू मैक्सिमाइज वैल्यू मैनेजर्स नीड अ टूल फॉर एस्टिमेटिंग द इफेक्ट्स ऑफ ऑल्टरनेटिव स्ट्रेटजीज। इन दिस चैप्टर वी डेवलप एंड इलस्ट्रेट हाउ सच अ टूल व्हिच इज दिस कॉर्पोरेट वैल्यूएशन मॉडल which is the present value of expected future free cash flows discounted at the weighted average cost of capital, ठीक है। तो ये एक मॉडल जो है कॉर्पोरेट वैल्यूएशन मॉडल जो है वो एक टूल है दैट इज देयर टू एस्टिमेट दैट द टू एस्टिमेट द इंट्रिंसिक वैल्यू ऑफ द कॉर्पोरेट। इन अ सेंस द कॉर्पोरेट वैल्यूएशन मॉडल इज द कल्मिनेशन ऑफ ऑल द मटेरियल कवर्ड दस फार because it pulls together financial statements, cash flows, financial projections, time value of money, risk and the cost of capital, ठीक है ना। तो ये जो कॉर्पोरेट वैल्यूएशन मॉडल है इसके अंदर जितने भी हमने पहले जितने टॉपिक्स हम कवर कर चुके हैं इन आर कोर्सेज ऑन फाइनेंस वो सारे तकरीबन इसके अंदर अप्लाई हो रहे हैं, विच इंक्लूड दिस योर अंडरस्टैंडिंग ऑफ द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स विच इंक्लूड कैश फ्लोज फाइनल प्रोजेक्शंस, ठीक है। प्रोजेक्टेड कैश फ्लोज क्या होंगी, टाइम वैल्यू ऑफ मनी इसमें आ जाएगा, रिस्क एंड द कॉस्ट ऑफ कैपिटल। सम कंपनीज प्रैक्टिस वैल्यू बेस्ड मैनेजमेंट में सिस्टमैटिकली यूजिंग द कॉर्पोरेट वैल्यूएशन मॉडल टू गाइड देयर डिसीजंस, ठीक है। तो वैल्यू बेस्ड मैनेजमेंट क्या है, वो यही है वैल्यू बेस्ड मैनेजमेंट के आप अपनी जो जितने भी बिजनेस के अंदर डिसीजंस लेते हैं तो दैट यू टेक इन यूजिंग दिस कॉर्पोरेट वैल्यूएशन मॉडल। एंड The degree to which a company employs principles of value-based management often depends on its corporate governance, which is the set of laws, rules, and procedures that influence its operation and decision made by its managers. This chapter addresses all these topics, beginning with corporate valuation. ठीक है, तो ये तीनों चीजें हम इस चैप्टर के अंदर कवर करने जा रहे हैं। What is corporate valuation model that will be covered? फिर value-based management का concept क्या है? और third thing, corporate governance किस तरीके से कॉर्पोरेट की परफॉर्मेंस को अफेक्ट कर सकती है। ओके, सो बिफोर वी गो टू द टॉपिक ऑफ कॉर्पोरेट वैल्यूएशन मॉडल लेट अस अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट ऑफ कॉर्पोरेट एसेट्स। कि जी व्हाट आर कॉर्पोरेट एसेट्स, कॉर्पोरेट एसेट्स कंसिस्ट ऑफ ऑपरेटिंग एसेट्स एंड फाइनेंशियल और नॉन ऑपरेटिंग एसेट। यानी हम ये कह सकते हैं
कि जो कॉर्पोरेट एसेट्स हैं उसमें दे आर ऑफ टू टाइप्स, वन इज द ऑपरेटिंग एसेट्स एंड द अदर इज नॉन ऑपरेटिंग एसेट्स। ऑपरेटिंग एसेट्स दे टेक टू फॉर्म्स, एसेट इन प्लेस एंड ग्रोथ ऑप्शंस। ठीक है, तो अब जो हम ऑपरेटिंग एसेट्स की बात कर रहे हैं वो उसके अंदर हम उसको दैट इज फर्दर डिवाइडेड इनटू टू कैटेगरीज। वन इज दैट एसेट्स इन प्लेस व्हिच इंक्लूड लैंड, बिल्डिंग्स, मशीन्स एंड इन्वेंट्री दैट द फर्म यूजेस इन इट्स ऑपरेशन टू प्रोड्यूस प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज। ठीक है, तो जो वो एसेट्स जो कंपनी अपने ऑपरेशंस के अंदर यूज कर रही है, दोज आर कॉल्ड एसेट्स इन प्लेस। और वो एसेट्स आपके कौन से हो सकते हैं? दैट कैन बी योर लैंड, बिल्डिंग, मशीनरी एंड इन्वेंट्री। अच्छा, ग्रोथ ऑप्शंस रेफर टू अपॉर्चुनिटीज द फर्म हैज टू इंक्रीज सेल्स। ठीक है, आपके पास कितनी अपॉर्चुनिटीज हैं टू इंक्रीज योर सेल्स, सो देयर दोज आर योर ग्रोथ ऑप्शंस। दे इंक्लूड अपॉर्चुनिटीज अराइजिंग फ्रॉम R&D एक्सपेंडिचर, रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर्स, कस्टमर रिलेशनशिप्स एंड द लाइक। ठीक है, तो ये आपके पास दो तरह के ऑपरेटिंग एसेट्स हो गए, एक एसेट्स इन प्लेस हो गए जो ऑलरेडी आप यूज कर रहे हैं इन योर ऑपरेशंस, और एक आपके पास ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज कितनी अपॉर्चुनिटीज हैं टू इंक्रीज योर सेल्स व्हिच अराइज फ्रॉम रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर एंड कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट। ओके, सो द सेकेंड टाइप ऑफ कॉर्पोरेट एसेट्स आर फाइनेंशियल और नॉन ऑपरेटिंग एसेट्स। दे आर डिस्टिंग्विश्ड फ्रॉम ऑपरेटिंग एसेट्स एंड इंक्लूड आइटम्स सच एज इन्वेस्टमेंट इन मार्केटेबल सिक्योरिटीज एंड नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट इन द स्टॉक ऑफ अदर कंपनीज। ठीक है, तो यानी ये वो एसेट्स हैं जो डायरेक्टली आपके ऑपरेशंस के अंदर इन्वॉल्व नहीं है। दे आर एसेट्स विच यू आर होल्डिंग ओवर एंड अबव द एसेट्स रिक्वायर्ड फॉर योर ऑपरेशंस। तो इसमें जो एग्जाम्पल हो सकती हैं नॉन फाइनेंशियल एसेट्स की, नॉन ऑपरेटिंग एसेट्स की, सॉरी, नॉन ऑपरेटिंग एसेट्स की जो एग्जाम्पल हो सकती हैं वो आपके मार्केटेबल सिक्योरिटीज हो सकती हैं और आपके कंट्रोलिंग इंटरेस्ट इन द स्टॉक ऑफ अदर कंपनीज, यानी जो आपने इन्वेस्टमेंट की हुई है दूसरी कंपनीज के स्टॉक्स के अंदर, दे आर एग्जाम्पल्स ऑफ योर फाइनेंशियल एंड नॉन ऑपरेटिंग एसेट। ठीक है, तो ये आप ध्यान में रखें कि जी कॉर्पोरेट एसेट्स आर ऑफ टू टाइप्स, वन आर नॉन ऑपरेटिंग एसेट्स, द अदर आर नॉन ऑपरेटिंग और फाइनेंशियल एसेट्स। अच्छा जी, तो कॉर्पोरेट वैल्यूएशन मॉडल व्हाई इट इज इंपॉर्टेंट, बिकॉज द अदर मॉडल दैट इज डिफाइंड और विच वी हैव कवर्ड इन आर कोर्स एज वेल वॉज द डिविडेंड ग्रोथ मॉडल। द डिविडेंड ग्रोथ मॉडल इज जनरली ऑफ लिमिटेड यूज फॉर इंटरनल मैनेजमेंट पर्पजेज इवन फॉर अ डिविडेंड पेइंग कंपनी, बिकॉज इफ द फर्म कंसिस्टेड ऑफ जस्ट वन बिग एसेट एंड इफ दैट एसेट प्रोड्यूस्ड ऑल ऑफ द कैश फ्लोज यूज टू पे डिविडेंड्स, देन ऑल्टरनेटिव स्ट्रेटजीज कुड बी जज्ड थ्रू द यूज ऑफ द डिविडेंड ग्रोथ मॉडल। However, most firms have several different divisions with many assets, so the corporation's value depends on the cash flows from many different assets and on the action of many managers. These managers need a way to measure the effect of their decisions on corporate value, but the discounted dividend model isn't very useful because individual divisions don't pay dividends. ठीक है, तो ये एक limitation है dividend growth model की, कि dividend तो company overall pay करती है। ठीक है, overall आप का जो कंपनी का नेट इनकम होगा उसके ऊपर आप डिविडेंड पे करते हैं, तो इन टोटल या एग्रीगेट तरीके से तो आप डिविडेंड की जो है वैल्यूएशन कर सकते हैं कंपनी की, लेकिन अगर आप कंपनी के डिफरेंट डिविजन्स की वैल्यूएशन करना चाहें तो वो पॉसिबल नहीं है, इसलिए कि जो सेपरेट डिविजन है वो तो इंडिविजुअल डिविजन जो है वो तो डिविडेंड नहीं पे कर रहे हैं कि आप उसके ऊपर अप्लाई कर सकें डिविडेंड ग्रोथ मॉडल को। तो ये एक इसकी लिमिटेशन है जिसकी वजह से प्रैक्टिकली इट इज नॉट ऑफ वेरी यू कैन से प्रैक्टिकल सिग्निफिकेंस। तो सो फॉर्चुनेटली द कॉर्पोरेट वैल्यूएशन मॉडल डज नॉट डिपेंड ऑन डिविडेंड्स एंड इट कैन बी अप्लाइड टू डिविजन्स एंड सब यूनिट्स एज वेल टू द इंटायर फर्म। ठीक है, तो इसलिए हम इसको प्रेफर करते हैं कॉर्पोरेट वैल्यूएशन मॉडल को, कि ये आप डिफरेंट डिविजन्स पे उसके सब यूनिट्स के ऊपर भी अप्लाई कर सकते हैं। The corporate valuation model can be used to calculate the total value of a company by finding the value of operations plus the value of non-operating assets. तो यहाँ पे अब इसकी जो है ना आप कह सकते हैं डेफिनेशन आ गई कि जी कॉर्पोरेट वैल्यूएशन मॉडल है क्या। बेसिकली दिस इज अ मॉडल दैट कैन बी यूज्ड टू कैलकुलेट द ओवरऑल कैलकुलेट द टोटल वैल्यू ऑफ अ कंपनी। ठीक है, वो टोटल वैल्यू ऑफ कंपनी किस तरह से आप फाइंड आउट करते हैं?
बाय फाइंडिंग द वैल्यू ऑफ ऑपरेशंस, पहले तो आप अपने जो ऑपरेशंस यू यू डिटरमिन द वैल्यू ऑफ योर ऑपरेशंस एंड देन वैल्यू ऑफ नॉन ऑपरेटिंग एसेट्स, ठीक है। तो ये आपके व्हेन यू ऐड दीज टुगेदर तो दैट विल गिव यू द वैल्यू ऑफ द कंपनी। तो ये अभी हम आगे देखते हैं कि किस तरह से हम इसको वैल्यू ऑफ ऑपरेशंस किस तरह डिटरमिन करते हैं। बट बिफोर वी यू नो कम टू कॉर्पोरेट वैल्यूएशन मॉडल, वी नीड टू अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट ऑफ फ्री कैश फ्लोज, ठीक है, क्योंकि वो जो कॉर्पोरेट वैल्यूएशन मॉडल है फ्री कैश फ्लोज के ऊपर डिपेंड करता है। तो लेट सी हाउ फ्री कैश फ्लोज कैन बी कैलकुलेटेड। ये एक आपके सामने एग्जाम्पल है, यहाँ पे इस स्लाइड के अंदर आप देखें कि देयर इज अ बैलेंस शीट एंड देन वी हैव इनकम स्टेटमेंट फॉर गार्नेट इनकॉर्पोरेशन फॉर 2011 10 2010 और 11 की गार्नर इनकॉर्पोरेशन की हमारे पास जो है वो इनकम स्टेटमेंट और बैलेंस शीट दी हुई है। अब इस इनकम स्टेटमेंट और बैलेंस शीट की बेसिस पे वी नीड टू कैलकुलेट फ्री कैश फ्लोज। सो हाउ इट कैन बी डन, दिस इज द फॉर्मूला फॉर फ्री कैश फ्लोज, ठीक है जी। नंबर वन पे अगर आप देखें, फ्री कैश फ्लो इज इक्वल टू नेट ऑपरेटिंग प्रॉफिट आफ्टर टैक्सेस माइनस नेट इन्वेस्टमेंट इन ऑपरेटिंग कैपिटल, ठीक है, ये डेफिनेशन, ये इसका फॉर्मूला है। अच्छा, अब इसको थोड़ा सा हमें डिग डाउन करना पड़ेगा कि जी व्हाट इज द फॉर्म, हाउ वी कैन कैलकुलेट नोपैट और नेट ऑपरेटिंग प्रॉफिट आफ्टर टैक्सेस। तो ये नंबर टू पे हमें नेट ऑपरेटिंग प्रॉफिट आफ्टर टैक्स का फॉर्मूला मिल गया, अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्सेस 1 माइनस टी, दिस विल गिव अस नोपैट। तो फ्री कैश फ्लोज का एक कंपोनेंट जो है वो नेट ऑपरेटिंग प्रॉफिट आफ्टर टैक्सेस, वो हम इस तरह से कैलकुलेट कर लेंगे। अब दूसरा इसका कंपोनेंट है नेट ऑफ इन्वेस्टमेंट इन ऑपरेटिंग कैपिटल, वो किस तरह से कैलकुलेट होगा। फॉर दैट वी नीड टू कैलकुलेट ऑपरेटिंग कैपिटल ईयर टू माइनस ऑपरेटिंग कैपिटल ईयर वन, ठीक है। तो जैसे 2010 और 11 की हम इनकम स्टेटमेंट और बैलेंस शीट दी हुई है, तो हमें ऑपरेटिंग कैपिटल 2011 का कैलकुलेट करना है और उसमें से ऑपरेटिंग कैपिटल 2010 का माइनस करेंगे, तो हमारे पास नेट इन्वेस्टमेंट इन ऑपरेटिंग कैपिटल आ जाएगा, विच इज सेकेंड कॉम्पोनेंट। अच्छा, नाउ हाउ वी कैन कैलकुलेट द ऑपरेटिंग कैपिटल, ऑपरेटिंग कैपिटल इज इक्वल टू नेट ऑपरेटिंग वर्किंग कैपिटल प्लस नेट फिक्स्ड एसेट्स। अच्छा, नेट फिक्स्ड एसेट्स तो हमें बैलेंस शीट में गिवन होते हैं ना, फिक्स्ड एसेट्स माइनस डेप्रिसिएशन इज नेट फिक्स्ड एसेट्स, तो ये वैल्यू तो हमें बैलेंस शीट से मिल जाएगी। लेकिन ये नेट ऑपरेटिंग वर्किंग कैपिटल हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा, उसका फॉर्मूला यहाँ पे आ गया कि ये नेट ऑपरेटिंग वर्किंग कैपिटल कैसे कैलकुलेट हो सकता है। दिस इज इक्वल टू ऑपरेटिंग करंट एसेट्स, ये जो करंट एसेट्स लिखे हुए हैं दैट इज बेसिकली ऑपरेटिंग करंट एसेट्स माइनस नॉन इंटरेस्ट बेयरिंग करंट लाइबिलिटीज, ठीक है। तो नेट ऑपरेटिंग वर्किंग कैपिटल, दो चीजें हमें चाहिए, नंबर वन ऑपरेटिंग करंट एसेट्स, यानी करंट ऑपरेटिंग करंट एसेट्स हुआ जो डायरेक्टली इन्वॉल्व है ऑपरेशंस के अंदर। तो रिमेम्बर हमने पीछे डिस्कस किया था कि जी इसमें आप मार्केटेबल सिक्योरिटीज को शामिल नहीं करेंगे, ठीक है ना। जब आप ये ऑपरेटिंग करंट एसेट्स की बात करते हैं तो फिर आपको इसमें मार्केटेबल सिक्योरिटीज को एक्सक्लूड करना है, क्योंकि दे आर नॉट पार्ट ऑफ आवर ऑपरेशंस। और दूसरी चीज, नॉन इंटरेस्ट बेयरिंग करंट लाइबिलिटीज, तो जो करंट लाइबिलिटीज हैं विच आर गिवन इन योर बैलेंस शीट, उसमें से अगर नोट्स पेबल कोई गिवन है तो वो आप इसमें से माइनस कर देंगे, यानी अकाउंट्स पेबल आप इसमें ले सकते हैं और एक्रूड एक्सपेंसेस आप इसमें ले सकते हैं, नोट्स पेबल इसमें शामिल नहीं है, ठीक हो गया। तो ये जी हमने इसको डिग डाउन कर लिया कि किस तरीके से कैश फ्लोज कैलकुलेट हो सकते हैं, ठीक है। पहला फॉर्मूला हमें फ्री कैश फ्लोज का आ गया, उसके बाद हमने उसको जब एक्सपेंड किया तो हमें नेट ऑपरेटिंग प्रॉफिट आफ्टर टैक्सेस का फॉर्मूला मिल गया, फिर हमने नेट इन्वेस्टमेंट इन ऑपरेटिंग कैपिटल को एक्सपेंड किया तो हमें वी नीड टू वैल्यूज, वन इज ऑपरेटिंग कैपिटल फॉर मे बी करंट ईयर माइनस द ऑपरेटिंग कैपिटल फॉर द प्रीवियस ईयर, ताकि हमें नेट इसमें जो नेट इन्वेस्टमेंट मिल जाए। ऑपरेटिंग कैपिटल क्या है, वो पैसा जो आपने अपने ऑपरेशंस के लिए यूज़ किया है, तो उसमें आपके पास करंट एसेट्स भी हैं और फिक्स्ड एसेट्स भी हैं। तो फिक्स्ड एसेट्स जो हैं वो नेट लेने हैं, यानी नेट फिक्स्ड एसेट माइनस डेप्रिसिएशन, और जो आपके करंट एसेट्स जो ऑपरेटिंग करंट एसेट्स हैं दैट इज़ योर नेट ऑपरेटिंग वर्किंग कैपिटल। तो वो किस तरह से आएगा, दैट विल बी डिटरमिंड बाय टेकिंग द ऑपरेटिंग करंट एसेट्स एंड देन डिडक्टिंग नॉन इंटरेस्ट बेयरिंग करंट लाइबिलिटीज फ्रॉम इट।
ठीक हो गया जी। तो ये स्टेप्स आपके सामने आ गए, अब हम उसी को कैलकुलेट करते हैं। ये जो हमारे पास एग्जाम्पल दी हुई है, इसके अंदर से हम देखते हैं कि जी किस तरह से। अब आप देखें कि नो पैट के लिए हमें अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्सेस चाहिए, तो इनकम स्टेटमेंट के अंदर आप देख लें अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्सेस गिवन है, विच इज 100, और 1 माइनस टी, टैक्स रेट इज गिवन 40%, तो 1 माइनस टी से ही हमारे पास नो पैट आ जाएगा। अगली चीज हमने जो फाइंड आउट करनी है वो नेट ऑपरेटिंग वर्किंग कैपिटल फाइंड आउट करना है। तो फॉर 2010 नेट ऑपरेटिंग वर्किंग कैपिटल फाइंड आउट करना है, तो उसके लिए हमें ऑपरेटिंग करंट एसेट्स चाहिए। हमारे पास करंट एसेट्स में कैश, मार्केटेबल सिक्योरिटी, अकाउंट रिसीवेबल, इन्वेंट्रीज हैं। इनमें से मार्केटेबल सिक्योरिटीज इंक्लूड नहीं करनी, बाकी आप तीनों वैल्यूज ऐड कर लेंगे तो आपके पास ऑपरेटिंग करंट एसेट्स आ जाएगा। ऑपरेटिंग करंट लाइबिलिटीज की तरफ चले जाएं तो हमारे पास अकाउंट्स पेबल, नोट्स पेबल, एक्रूअल्स। नोट्स पेबल इंक्लूड नहीं करेंगे, अकाउंट्स पेबल और एक्रूअल्स हम लेंगे। तो ये हमारे पास इन दोनों का जो डिफरेंस है दैट विल गिव अस नेट ऑपरेटिंग वर्किंग कैपिटल प्लस नेट फिक्स्ड एसेट्स हमें चाहिए। तो बैलेंस शीट के अंदर नेट प्लांट एंड इक्विपमेंट दिया हुआ है, ठीक है, वो वैल्यू हमारे पास गिवन है। ठीक है जी, तो ये सारी चीज़ें लेट्स सी किस तरह से हमने कैलकुलेट की है। ये आगे जी इसकी कैलकुलेशन, तो पहले हमने नेट ऑपरेटिंग वर्किंग नेट ऑपरेटिंग प्रॉफिट आफ्टर टैक्सेस कैलकुलेट कर लिया, जैसे मैंने आपको बताया था EBIT 1 माइनस टी करके, तो ये हमारे पास 60 मिलियन का आ गया। फिर हमने नेट ऑपरेटिंग वर्किंग कैपिटल फॉर 2010 कैलकुलेट किया, तो इसमें हमने कैश, इन्वेंट्रीज और जो हमारे पास अकाउंट रिसीवेबल थे वो तीनों ऐड कर लिए, मार्केटेबल सिक्योरिटीज इसमें शामिल नहीं की, जबकि ऑपरेटिंग करंट लाइबिलिटीज में हमने अकाउंट्स पेबल और एक्रूअल्स को ले लिया। ठीक है, इन दोनों का जो डिफरेंस आया वो हमारे पास नेट ऑपरेटिंग वर्किंग कैपिटल फॉर 2010 आ गया। तो ऑपरेटिंग कैपिटल फॉर 2010 के लिए हमने दोनों वैल्यूज को ऐड करना है, कौन सी, एक ये नेट ऑपरेटिंग वर्किंग कैपिटल प्लस नेट फिक्स्ड एसेट्स। नेट फिक्स्ड एसेट्स आपको बैलेंस शीट में दिए हुए हैं, तो ये दोनों ऐड करके हमारे पास ये ऑपरेटिंग कैपिटल 2010 का आ गया। अब ऑपरेटिंग नेट ऑपरेटिंग इसी तरह से हमने नेट ऑपरेटिंग वर्किंग कैपिटल फॉर 2011 ऑपरेटिंग करंट एसेट्स माइनस ऑपरेटिंग करंट लाइबिलिटीज NOWC आ गया, विच इज 140 मिलियन। फिर हमारे पास ऑपरेटिंग कैपिटल कैलकुलेट करने के लिए NOWC प्लस नेट फिक्स्ड एसेट्स, ये हमारे पास ऑपरेटिंग कैपिटल फॉर 2011 आ गया। तो अब आफ्टर कैलकुलेटिंग ऑल दीज वैल्यूज वी कैन कैलकुलेट द फ्री कैश फ्लोज इज इक्वल टू नो पैट। यहाँ पे हमने कैलकुलेट किया 60 मिलियन का माइनस ऑपरेटिंग कैपिटल 2011 विच इज 421 माइनस ऑपरेटिंग कैपिटल 2010 398। तो ये हमारे पास जो आंसर आया फॉर फ्री कैश फ्लोज इज $37। ठीक है जी, तो ये 37 मिलियन का, तो ये अब आप खुद भी इसको एक दफ़ा इस एग्जाम्पल को खुद से सॉल्व करने की कोशिश कर लें, पेन एंड पेंसिल यूज़ करें, पेन एंड कॉपी यूज़ करें, तो आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। ठीक है, जो जहाँ भी कन्फ्यूजन हो ये पीछे यू कैन रेफर बैक टू द फार्मूलाज हेयर, स्लाइड नंबर 8 में आपको सारे फार्मूलाज गिवन है, वही फार्मूलाज हमने यहाँ अप्लाई किए हैं और फ्री कैश फ्लोज कैलकुलेट कर लिए। ठीक हो गया जी, तो ये दिस इज हाउ वी कैन कैलकुलेट फ्री कैश फ्लोज, और ये हमने इसलिए डिस्कस कर लिया कि फ्री कैश फ्लोज आगे हमारे यूज होंगे इन आर कॉर्पोरेट वैल्यूएशन मॉडल। ओके, सो वी सेट के जी कॉर्पोरेट वैल्यूएशन मॉडल में हमें दो चीज़ें चाहिए टू वैल्यू टू डिटरमिन द वैल्यू ऑफ द कंपनी। नंबर वन इज वैल्यू ऑफ ऑपरेशंस, नंबर टू इज वैल्यू ऑफ नॉन ऑपरेटिंग एसेट्स। तो वैल्यू ऑफ ऑपरेशंस हम किस तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं, द वैल्यू ऑफ ऑपरेशन इज द प्रेजेंट वैल्यू ऑफ ऑल द फ्यूचर फ्री कैश फ्लोज एक्सपेक्टेड फ्रॉम ऑपरेशंस व्हेन डिस्काउंटेड एट द वेटेड एवरेज कॉस्ट ऑफ कैपिटल। दिस इज हाउ वी कैन कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ ऑपरेशन। ठीक है, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ ऑल द फ्यूचर फ्री कैश फ्लोज एक्सपेक्टेड फ्रॉम ऑपरेशंस, यानी हमने एस्टिमेट करनी है अपने फ्यूचर फ्री कैश फ्लोज को। वंस वी हैव एस्टिमेटेड आवर फ्यूचर फ्री कैश फ्लोज, उसको हम उनकी प्रेजेंट वैल्यू डिटरमिन कर लेंगे, और उसके लिए जो आपने रेट लगाना है, किस रेट पे आपने उसको डिस्काउंट करना है, दैट इज योर वेटेड एवरेज कॉस्ट ऑफ कैपिटल।
अच्छा जी, अब इसकी एग्जाम्पल करते हैं तो आपको क्लियर हो जाएगा कि किस तरह से हम वैल्यू ऑफ ऑपरेशंस कैलकुलेट कर सकते हैं। हियर इज एन एग्जाम्पल, ईएमसी कॉर्पोरेशन हैज नेवर पेड अ डिविडेंड, इट्स करंट फ्री कैश फ्लो ऑफ 400,000 इज एक्सपेक्टेड टू ग्रो एट अ कॉन्स्टेंट रेट ऑफ 5%। द वेटेड एवरेज कॉस्ट ऑफ कैपिटल इज और वैक इज 12%। कैलकुलेट ईएमसी वैल्यू ऑफ ऑपरेशंस, ठीक है, हमें उसकी जो फ्री कैश फ्लोज हैं वो गिवन है, उसकी जो ग्रोथ है फ्री कैश फ्लोज की ग्रोथ रेट गिवन है, और वैक व्हिच इज वेटेड एवरेज कॉस्ट ऑफ कैपिटल दैट इज गिवन। सो दिस इज वैल्यू ऑफ ऑपरेशंस ऑफ अ कांस्टेंट ग्रोथ फर्म, यानी ये कंपनी जो है वो अपनी वैल्यू ऑफ ऑपरेशंस अपने फ्री कैश फ्लोज को एक्सपेक्ट करती है दैट दे विल ग्रो एट अ कांस्टेंट रेट ऑफ 5%। So here is the formula there where we can calculate this value of operations. Value of operation is equal to present value expected future free cash flows. अच्छा जी, अब free cash ये value of operation is equal to free cash flow which is 4 million 400,000 इस question में दिया हुआ, 400,000 is the free cash flows. 1 plus g, g is the growth rate, तो growth rate is 5%. 1 plus g is 1.05. Divided by weighted average cost of capital, जो कि दिया हुआ 12%, minus G is the growth rate. So this gives us the value of operations $6 million. ठीक है जी, तो you can use this formula for determining the value of operation of a constant growth firm. Okay, now let's discuss how the terminal or horizon value of operations can be determined. What is the terminal or horizon value? It is the value of operations at the end of explicit forecast period. It is also called the continuing value, and it is equal to the present value of all free cash flows beyond the forecast period, discounted back to the end of the forecasted period at the weighted average cost of capital. अच्छा, अब आप ये terminal value तब आप determine करते हैं, आप कहते हैं कि ये हमारी जो cash free cash flows हैं ये grow हो रहे हैं एट दिस रेट, फोरकास्ट किया आपने, और फिर आपने कहा कि जी आफ्टर दिस पॉइंट वी एक्सपेक्ट अ कॉन्स्टेंट ग्रोथ, ठीक है जी, तो वो जो आप सर्टेन पॉइंट तक आपने एस्टिमेट किया और उसके बाद आप कह रहे हैं कि जी हमारी कॉन्स्टेंट ग्रोथ है इसके बाद, तो वो फिर वहाँ पे आप यू कैन यूज दिस कॉन्सेप्ट ऑफ कैलकुलेटिंग द टर्मिनल वैल्यू ऑफ ऑपरेशन के लिए। बियॉन्ड दिस पॉइंट चूंकि वो कॉन्स्टेंट हो रहा है तो वहाँ पे उस पॉइंट पे जाके आपकी वैल्यू ऑफ ऑपरेशंस कितनी बनेगी, तो उसके लिए आप ये फॉर्मूला यूज कर सकते हैं, फ्री कैश फ्लोज एन प्लस आई एन प्लस वन विच इज इक्वल टू फ्री कैश फ्लोज एन वन प्लस जी, ठीक है, कि जिस पॉइंट तक आपके पास फ्री कैश फ्लोज का एस्टिमेट है एन वो पॉइंट है, उसके आगे जो ग्रोथ है वो वन प्लस जी हो गया, और नीचे डिनोमिनेटर में सेम वेटेड एवरेज कॉस्ट ऑफ कैपिटल माइनस ग्रोथ रेट। इसकी भी एग्जांपल देख लेते हैं तो आपको क्लियर हो जाएगा कि जी हम किस तरह से टर्मिनल या हॉरिजन वैल्यू ऑफ ऑपरेशंस कैलकुलेट कर सकते हैं। करंट एंड प्रोजेक्टेड फ्री कैश फ्लोज फॉर रेडल ग्लोबल ऑपरेशंस आर शोन बिलो। ग्रोथ इज एक्सपेक्टेड टू बी कांस्टेंट आफ्टर 2012, ठीक है, 2012 के बाद उनकी ग्रोथ दे आर एक्सपेक्टिंग कि जी इट विल बी कांस्टेंट, एंड द वेटेड एवरेज कॉस्ट ऑफ कैपिटल इज 11%। What is the horizon value at 2012? ठीक है ना, यानी 2010 का उन्होंने एस्टिमेट दे दिया फ्री कैश फ्लोज का विच इज 606 मिलियन, 2011 का एस्टिमेट दे दिया 667.50, 2012 का दे दिया 707.55। आगे इससे ऑनवर्ड वो कह रहे हैं जितने भी आगे फ्यूचर कैश फ्लोज हैं दे आर एक्सपेक्टेड टू ग्रो एट अ रेट ऑफ 11, दे आर गोइंग टू दे आर ग्रोथ इज एक्सपेक्टेड टू बी कॉन्स्टेंट आफ्टर 2012, तो उसके बाद जो ग्रोथ है वो आपकी कॉन्स्टेंट है 2012 के बाद। सो वट इज द हॉरिजन वैल्यू एट 2012, तो लेट्स सी के जी इसमें हम किस तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो अब हमने देखना ये है कि जी 2012 और 13 में डिफरेंस किया, यानी ग्रोथ रेट हमने फाइंड आउट करना है, जी कितना है वो मिसिंग था ना इसमें, ग्रोथ रेट गिवन नहीं है क्वेश्चन में, ग्रोथ रेट ऑफ फ्री कैश फ्लोज। तो उसका तरीका ये है कि 2013 के आप देखें फ्री कैश फ्लो 750 है,
यानी आप ग्रोथ देख रहे हैं ना, 12 से 13 के दरमियान जो ग्रोथ है, तो उसका तरीका ये कि इनका डिफरेंस ले लें फ्री कैश फ्लोज का, 2013 और 12 का जो ग्रो डिविडेंड सॉरी फ्री कैश फ्लोज उनका डिफरेंस ले लें और उसको डिवाइड कर दें विद द डिविडेंड ऑफ विद द फ्री कैश फ्लो ऑफ 2012, जैसे कि यहाँ पे हमने किया. ठीक है, दिस इज द फ्री कैश फ्लोज फॉर 2013 माइनस फ्री कैश फ्लोज फॉर 2012 डिवाइडेड बाय फ्री कैश फ्लोज फॉर 2012, तो ये ग्रोथ रेट हमारे पास 6% आ गया. सो वंस वी हैव डिटरमाइंड द फ्री जी द वैल्यू ऑफ जी, ठीक है, इस टर्मिनल वैल्यू या कंटिन्यूइंग वैल्यू के अंदर हमारे पास एक ही वैल्यू मिसिंग थी, वो जी की वैल्यू, बाकी तो वैल्यूज हमें दी हुई हैं. हम ये फाइंड आउट करना चाह रहे हैं कि वैल्यू ऑफ ऑपरेशन है 2012 पे कितना है. तो अब आप देखें कि फ्री कैश फ्लोज ऑफ 2012 गिवन है हमारे पास, विच इज 707.55, 1 प्लस जी, ठीक है, जी हमने फाइंड आउट कर लिया 6% है, तो 1 प्लस जी इज 1.06. वैक वेटेड एवरेज कॉस्ट ऑफ कैपिटल क्वेश्चन में गिवन है, विच इज 11%, माइनस जी, जी अभी हमने डिटरमिन किया 6%. तो वैल्यू ऑफ ऑपरेशन एट 2012 इज $15,000, 15,000. तो ये जो हमारा आंसर आया, दैट इज द टर्मिनल वैल्यू ऑफ ऑपरेशंस एट द एंड ऑफ 2012. ओके, सो हियर वी वुड लाइक टू एंड अप आवर टुडेज लेक्चर और पार्ट वन ऑफ द लेक्चर. वी विल बी बैक for the part 2 of the lecture with few more examples of calculating value of operations as well as calculating the terminal value. ठीक है, इसकी अभी तक हमने जो corporate valuation model है जो हम discuss करना शुरू किया, उसके अंदर हमने दो ही चीज़ें discuss की हैं कि एक value of operations किस तरह से determine हो सकता है और दूसरा terminal value और horizon value किस तरह से determine की जा सकती है. तो let's have a break here और once we come back for part 2 of this lecture, we'll be covering a few examples of these two concepts and then we'll move on ahead ke bhi aage furthermore iske andar hame is chapter ke andar remaining topics jo hain which are value based management as well as the corporate governance, we'll be covering those topics. So thank you very much and be patient for the part 2 of this lecture.